आज बड़ा रेल हादसा उस समय टल गया जब 10:25 से बाहर निकल गया। हालांकि लोको पायलट की सूझबूझ से एक बड़ा रेल आज सुबह लगभग 10:40 पर जब लखनऊ-छपरा एक्सप्रेस छपरा की ओर जा रही थी तो मांझी रेलवे पुल से लगभग 300 मीटर पहले रेलवे इंजन का सेफ्टी गार्ड किसी पत्थर से टकराने के कारण वहां के स्लीपर्स पर खुरचन के निशान आए हैं। इसके बाद सामान्य रूप से वह छपरा के लिए रवाना हो गई है और रूट पर रेलवे परिचालन समान रूप से निर्बाध चल रहा है। मौके पर मैं क्षेत्र अधिकारी बलिया स्थानीय पुलिस के साथ पहुंचा एवं आरपीएफ के साथ संयुक्त रूप से जांच की गई और अभी विस्तृत जांच की जा रही है।